विश्वनाथ सदा शिव भैरव में शिव रूप, शिव का ही रुद्र रूप वीर हनुमान है। मंदिर के द्वारे पे विराजमान ढूंढीराज गणपति शिव की ओर से संतान है। शिव के निकट राज शिव मई पार्वती, दोनों ही जगत के लिए वरदान है। द्वादश ज्योतिर्लिंग देते हैं काशी को ज्योति, सर्वेश्वर यहाँ सर्वस्थान है।